जा अंदर आओ सरो। हाँ लेट जाओ बड़ी। हाँ पकड़े। अरे यार तुम इधर आ। अरे यार अरे मेरा मरीज है भाई, तुम क्या कर रहे हो यार? पीछे का पड़ा। अरे यार ये कहाँ से आई गई खसिया यार, हमने आवत है। अरे भाई मेरी पेशेंट है भाई, क्यों नहीं समझ रहे यार? माफ कर दी। बैठो तो बताइए। आप बैठो। एकदम से यार काबा उड़ान एकदम से। अस्पताल में खुदा नहीं खांसी बना लीजिए, एकदम दिमाग खराब करके रखो। आफत है पूरा यार, ये पूरा आफत का पुड़िया है। डॉक्टर साहब बाहर निकालो, हम बने दो। माफ कह के बहनी बाहर निकालो। लेट हो यार तुम यार। यार डॉक्टर साहब पकड़ को कि ना पकड़ को, एकदम पागल। अरे हम डॉक्टर हैं भाई, हम डॉक्टर हैं, मत परेशान करो। खसिया परेशान की है। अरे तो तुम डॉक्टर बन जाओगे। कहाँ गए बाबा? अरे यार उसको भी लेके गायब हो गया भाई, मेरी मरीज है यार। नीचे मत लो। कहाँ है? अरे डॉक्टर है यार। मेरा हॉस्पिटल बर्बाद। अरे यार वह कहाँ यार बच्चा उतारो यार, तू कहाँ भाग जा। कहाँ लेके